ਬਹੁਤ ਠੰਡ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਠੰਡ ਲੱਗ ਰਹੀ, ਨਾਲੇ ਨੱਕ ਵਗ ਰਹੀ है। ठंड लगन दी है? हाँ जी। ठाकुर चल रजाई के अंदर। लेकिन मैं रजाई के अंदर नहीं, क्योंकि आंसू पूछने वाले तो बहुत मिल जाते हैं, लेकिन नली पूछने वाला कोई नहीं मिलता है। लो मैं पूछ देना, लो मैं पूछ देना वा। समझो पैसे पैसे होने पता नहीं किन्ने को चाहिए, 10-20 रुपए लगे शायद कर दूंगा। और सोचे कि जंदे जे 10 रुपए की 20 रुपए 150 रुपया लेगा। ओ ताडी 150 ये अपनी आप ही पहुंच लांगे, चलो किसी तो नहीं पहुंचानी।